यही है समंदर का दानव वर्तसिला RT Flex 96C, दुनिया का सबसे बड़ा जहाजी इंजन, 13 मंजिला इमारत जितनी ऊंचाई, 26 मीटर से भी ज्यादा लंबाई और 1,09,000 हॉर्स पावर की हैरत अंगेज ताकत। इतनी ताकत की एक छोटे शहर की पूरी बिजली की जरूरत अकेले पूरी कर दे। इसमें है 14 सिलेंडर और हर पिस्टन का वजन एक कार जितना। यही वजह है कि यह राक्षसी इंजन दुनिया की सबसे बड़ी कार्गो शिप MSC इरना और एवरग्रीन की धड़कन है। जब यह इंजन चलता है तो सिर्फ आवाज नहीं आती, बल्कि लगता है जैसे समंदर की गहराइयों से निकल रही हो धरती हिलाने वाली ताकत।